तो हेलो दोस्तों, आपका एक बार फिर स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज की वीडियो में हम अपने HVAC कोर्स के अंदर एक नए वीडियो के साथ आए हैं। और आज की टॉपिक का नाम है हमारा एयर कंडीशनिंग सिस्टम एंड इट्स टाइप, यानी कि एयर कंडीशनिंग सिस्टम होता क्या, वो कितने टाइप्स के एयर कंडीशनिंग सिस्टम होते हैं, आज की वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे दिखा रखा है, पहले हम समझते हैं कि एयर कंडीशनिंग सिस्टम की डेफिनेशन क्या होती है। तो एयर कंडीशनिंग इज डिफाइंड एज द साइमल्टेनियस कंट्रोल ऑफ टेम्परेचर, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, क्वालिटी एंड मूवमेंट ऑफ एयर इन कंडीशन स्पेस और बिल्डिंग। यानी कि एयर कंडीशनिंग क्या डिफाइन करता है, एक साइमल्टेनियस कंट्रोल, यानी एक साथ हम कंट्रोल करते हैं किस किस चीज को, टेम्परेचर को कंट्रोल करना है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी को, क्वालिटी को, उसके मूवमेंट को, उसको कंट्रोल करके यानी कंफर्टेबल टेम्परेचर यानी कंफर्टेबल इन्वायरमेंट बनाने के बाद उसको हम सप्लाई कर देते हैं हमारे ऐसी जगह पे जहाँ पे हमें कूलिंग इफेक्ट या कंफर्टेबल टेम्परेचर ऑब्टेन करना होता है। दूसरे तरीके से हम कह सकते हैं हमारे जो एयर कंडीशनिंग सिस्टम होता है उसको हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि अरेंजमेंट ऑफ इक्विपमेंट, यानी डिफरेंट डिफरेंट इक्विपमेंट का अरेंजमेंट होता है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, एयर को कंडीशन करते हैं फॉर स्पेस या बिल्डिंग के लिए। तो हमारे टाइप्स ऑफ एयर कंडीशनिंग सिस्टम बेसिकली हम डिफाइन कर सकते हैं कि दो टाइप्स की होते हैं, क्लासीफाइड दो पार्ट में किया हुआ है हमने। तो फर्स्ट होता है हमारा डायरेक्ट रेफ्रिजरेशन सिस्टम, दूसरा होता है इनडायरेक्ट रेफ्रिजरेशन सिस्टम। तो कंफ्यूज नहीं होना, डायरेक्ट रेफ्रिजरेशन सिस्टम क्या है, डायरेक्ट एयर कंडीशनिंग सिस्टम के दोनों में काम क्या है, हमें कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करना है। ऐसे दूसरा होता है इनडायरेक्ट रेफ्रिजरेशन सिस्टम या इनडायरेक्ट एयर कंडीशनिंग सिस्टम। ठीक है, तो डायरेक्ट का मतलब क्या होता है, एक सिस्टम के अंदर ही हम कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं, फिर उसको हम सप्लाई कर देते हैं ऐसे स्पेस पे जहाँ पे हमें कंफर्टेबल टेम्परेचर रिक्वायर्ड होता है। बट इनडायरेक्ट रेफ्रिजरेशन सिस्टम में हमें क्या करना होता है, हाँ जैसे कि एक AHU होता है, एक चिलर होता है। तो चिलर क्या करता है, कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करने का काम करता है। जब वो कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस कर देता है तो उसका यूज करके हम हवा को ठंडी करते हैं, ठंडा करके फिर एक सिस्टम के थ्रू उसको पहुंचा देते हैं। यानी कि हमने एक कूलिंग इफेक्ट दूसरी जगह बनाया था और फिर उसको हमने सप्लाई कर दिया एक सिस्टम के अंदर। तो उस टाइप का जो होता है वो इनडायरेक्ट रेफ्रिजरेशन सिस्टम होता है। तो चलिए आगे चलते हैं कि हमारे जो इस टाइप्स ऑफ होते हैं, कितने टाइप के होते हैं। तो देखो दोस्तों, मैंने आपको यहाँ पे दिखा रखा है कि हमारे रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग सिस्टम होते हैं, उसको हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। एक होता है डायरेक्ट एयर कंडीशनिंग सिस्टम, दूसरा होता है इनडायरेक्ट एयर कंडीशनिंग सिस्टम। फिर मैं आपको दोबारा समझाता हूँ कि जो डायरेक्ट एयर कंडीशनिंग सिस्टम वो होते हैं, वो ऐसे सिस्टम होते हैं जिसके अंदर उसी सिस्टम के अंदर हम कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं, फिर उसको सप्लाई कर देते हैं जहाँ पे हमें कंफर्ट टेम्परेचर या कंफर्टेबल इन्वायरमेंट चाहिए होता है। और इनडायरेक्ट एयर कंडीशनिंग सिस्टम में क्या होता है, दूसरी जगह एक सिस्टम होता है, वहाँ पे हम कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं, उस कूलिंग इफेक्ट को यूज करके एक दूसरे सिस्टम में भेजेंगे, फिर उसके थ्रू हम जहाँ पे हमें कंफर्टेबल टेम्परेचर चाहिए या कंफर्टेबल इन्वायरमेंट चाहिए वहाँ पे हम भेज देते हैं। तो चलिए समझते हैं कि ये कितने टाइप्स के होते हैं। तो पहले बात करते हैं हम अपने डायरेक्ट एयर कंडीशनिंग सिस्टम के, जो कि होता है विंडो AC होता है, उसी में फिर दूसरा है स्प्लिट AC। स्प्लिट AC में दो पार्ट्स होते हैं, अगर उसके साथ डक्ट ज्वाइन कर दो तो एक डक्टेबल स्प्लिट दूसरा AC हो जाता है, दूसरा होता है नॉन डक्टेबल। ठीक है, यानी कि स्प्लिट AC भी दो पार्ट्स में हम डिवाइड कर सकते हैं, डक्टेबल एंड नॉन डक्टेबल। तीसरे नंबर पर आता है VRV, जिसका फुल फॉर्म होता है वेरिएबल रेफ्रिजरेंट वॉल्यूम। इसी को दूसरे नाम से हम जानते हैं VRF, जिसका फुल फॉर्म होता है वेरिएबल रेफ्रिजरेंट फ्लो। थर्ड एंड चौथे नंबर पर आता है हमारा डक्ट सिस्टम, जिसको हम जनरल प्लांट भी कहते हैं। और पांचवें नंबर पर आता है हमारा पैकेज टाइप एयर कंडीशनिंग या पैकेज यूनिट। ठीक है, तो ये सब एग्जांपल हैं किसके, हमारे डायरेक्ट एयर कंडीशनिंग सिस्टम के। तो ये याद कर लेना है आपको कि डायरेक्ट एयर कंडीशनिंग सिस्टम कौन कौन से होते हैं। ठीक है, फिर अब बात करते हैं हमारे जो इनडायरेक्ट एयर कंडीशनिंग सिस्टम होते हैं। तो पहला है इस पे ऑल एयर सिस्टम, जिसका हम AHU भी कहते हैं। और AHU की फुल फॉर्म क्या होते हैं, एयर हैंडलिंग यूनिट। इसके अंदर हम सिर्फ हवा को ही यूज किया जाता है कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करने के लिए। दूसरा होता है ऑल वाटर सिस्टम, जिसमें हम FCU को यूज करते हैं, फैन कॉइल यूनिट। FCU की फुल फॉर्म क्या होती है, फैन कॉइल यूनिट। इसमें हम वाटर को यूज करते हैं कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करने के लिए। और तीसरे नंबर पर आता है एयर वाटर सिस्टम, जिसमें हम AHU और FCU यानी AHU और FCU दोनों को कंबाइन करके हम कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं, यानी कि हवा और वाटर का सिस्टम को दोनों को यूज करके हम वहाँ पे कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं। तो वो होता है हमारा एयर वाटर सिस्टम। तो दोस्तों ये थे हमारे रेफ्रिजरेशन सिस्टम होता है क्या और कितने टाइप्स के होते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। थैंक यू।